बंदूक तो है लेकिन चल नहीं सकती। लेकिन विकल्प बचा था मुंह से ठाए ठाए आवाज निकालने का। जरा सुनिए एक बार और। जरा सुनिए एक बार कैसे मुंह से ठाए ठाए मुंह से गोली चला रही यूपी पुलिस। ये देखिए मुंह से ही गोली चलाकर बदमाश को ढेर कर देगी यूपी पुलिस। चेकिंग की जा रही थी तो वहाँ पर जब वहाँ पर एक अपाचे से कुछ व्यक्ति जा रहे थे जिनको रोका गया, जिन्होंने मोटरसाइकिल रोककर तेजी से भगाई और पुलिस पार्टी को फायर कर दिया, तो पुलिस द्वारा भी जो है उनको आगे चलकर